सर्दी जुकाम तथा खांसी में आयुर्वेद उपयोगी। सर्दी खांसी हो तो सबसे पहले गुनगुने पानी का सेवन करें। इसमें नींबू मिलाकर इस्तेमाल करें तो सर्दी में और भी आराम मिलता है। गले में खराश हो तो सबसे पहले एक गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक डालकर गरारा करें, तुरंत राहत मिलेगी। इसके अलावा मुलेठी का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसने से गले की शुष्कता में आराम मिलता है। सौंफ, दालचीनी, लौंग, तुलसी पत्र, काली मिर्च तथा अदरक मिली चाय का सेवन करने से भी सर्दी में राहत मिलती है। छोटे बच्चों को सर्दी हो तो बच्चों को सरसों के तेल में जायफल डालकर मालिश करें, रोग की तीव्रता कम होगी। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड कीजिए मॉक्सी ऐप।